दोस्तों आप मानो या ना मानो, ये पेंडेमिक सिचुएशन भले ही हम इंसानों के लिए अच्छा साबित नहीं हुआ हो, लेकिन यही पेंडेमिक सिचुएशन हमारे नेचर के लिए बहुत बेनिफिशियल साबित हुआ है। मैं ये क्यों बोल रहा हूँ, आप इसका अंदाजा ये वीडियो पूरा देख के ही लगा सकते हो। देखिए बड़ी ही खतरनाक से जानकारी देंगे आपको इस वीडियो में, इसीलिए हमारे चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब कर लेना। दरअसल पेंडेमिक सिचुएशन हमारे नेचर के लिए बहुत बेनिफिशियल साबित हुआ है, क्योंकि आप इसका अंदाजा इस न्यू ग्रोन बैम्बू प्लांट्स को देखकर ही लगा सकते हो, जो इसे पेंडेमिक सिचुएशन में टूरिस्ट के ताज के बिना ग्रो हुआ है ना कमाल का। उससे भी कमाल का है फेसपैक का सब्सक्राइब बटन, तो जल्दी से दबा देना।